मध्य प्रदेश सरकार ने एचएमपीवी वायरस को लेकर अलर्ट जारी कर दिया है। प्रदेश को सभी सरकारी अस्पतालों में वायरस से बचाव के लिए आवश्यक दवाइयां और साधन जुटाने का कार्य शुरू हो गया है। यहीं हुकुमचंद पॉलीक्लिनिक के प्रभारी डॉक्टर आशुतोष शर्मा ने बताया कि सरकार ने अलर्ट जारी कर दिया है, जिसको लेकर सभी सरकारी अस्पताल तैयार है। इसके साथ ही वर्तमान में सर्दी खांसी के मरीज बढ़े हैं, जिसको लेकर बच्चों और बुजुर्गों को अधिक सावधानी रखने की जागरूकता दिखाना है। सर्दी खांसी होने पर तुरंत डॉक्टर को दिखाने की सलाह भी इन्होंने दी है। इसके साथ ही डॉक्टर आशुतोष शर्मा ने बताया कि शहर में डॉग बाइट के केस बढ़े हैं। हर माह लगभग 4000 से अधिक लोग डॉग बाइट के आते हैं, जिसको लेकर जनता को जागरूक होने की आवश्यकता है। डॉग बाइट और अन्य जानवरों से काटने के केसेस लगातार इंदौर में बढ़ते ही जा रहे हैं, पर इसका एक मुख्य कारण अवेयरनेस है और दूसरा बाइट के केसेस भी, नंबर ऑफ केसेस तो काफ़ी पिछले साल भी काफ़ी बढ़े। लगभग 4000 के आसपास हर महीने नए केसेस हमारे यहाँ जानवरों से काटे अस्पताल में आए जी। तो अभी ठंड आ गई है, ठंड के मौसम में लगातार पारा बढ़ रहा है, कहीं घट रहा है, तो इसमें किस किस बीमारियों से बचा जा सकता है, कैसे अभी तो देखने में ये आ रहा है वायरल केसेस काफ़ी बढ़ गए हैं, सर्दी खांसी के केसेस काफ़ी बढ़ गए हैं। तो छोटे बच्चे जो 5 साल से छोटे हैं, जो बुजुर्ग लोग हैं जो 65 से ऊपर हैं, उनको अपना विशेष ध्यान रखना चाहिए और वायरस के खतरे से बचना चाहिए। सर, जो एमपीवी वायरस है उसको लेकर क्या नुकसान? ह्यूमन मेटा न्यूमो वायरस के केसेस अभी देश के अन्य हिस्सों में तो आए, पर अभी एमपी में तो इस टाइप का कोई केसेस देखने में नहीं आया। सरकार से गाइडलाइन जारी हो गई है, सरकार के सभी सरकारी अस्पताल सतर्क हैं, पर्याप्त दवाइयों की व्यवस्था है और जनता को लगातार ये समझाया जा रहा है कि अपने यूनिवर्सल प्रिकॉशंस रखें और सर्दी खांसी होने पर तुरंत नियर के अस्पताल में जाके अपना इलाज कराएं। प्योर एश्योर दूध और घी, माँ के प्यार सा, मिलावट से दूर, भरोसे से भरपूर, प्योर भी श्योर भी।